नमस्कार। अमन न्यूज में आपका स्वागत है। मैं बरनी। आज हम पहुंच चुके हैं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष चौधरी अनिल कुमार जी के ऑफिस में, जहां वो सोशल वर्किंग एंड जनता के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं और दिल्ली के अंदर फिर दोबारा से कांग्रेस जगाने की कोशिश कर रहे हैं। और उन्होंने जो कार्यकर्ता हैं जगह जगह जाकर खाना बांट रहे हैं गरीबों को। लॉकडाउन के अंदर जो काम कर रहे हैं, शायद ये जो मौजूदा सरकार है दिल्ली के अंदर उसको करना चाहिए, लेकिन ये फिर भी अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ कर रहे हैं। ऐसा हमें देखने को नहीं मिला। ऐसा हमने लोगों से खुद जाकर के पूछा, जाकर सर्च किया और देख पाया कि यहाँ पर कांग्रेस कमेटी के सेवा दल के लोग व अन्य लोग इस काम में जुटे हुए हैं। और वहाँ पर उन्होंने मौजूदा दिल्ली में सरकार जो है आम आदमी पार्टी की, उसका विरोध भी किया, उसके खिलाफ नारे भी लगाए। तो चौधरी साहब, ऐसा क्या हुआ है? मैं आपके पास आता हूं कि ऐसा क्या हुआ है चौधरी साहब, जो कांग्रेस पार्टी फिर इस तरह से ज़मीन पर उतर कर आई है? जी हाँ, देखिए, जैसा आपने स्वयं से कहा है कि इस लॉकडाउन, इस आपदा के खिलाफ कांग्रेस का कार्यकर्ता संघर्ष कर रहा है, काम कर रहा है। इस लॉकडाउन के दौरान जो परेशानी आई है, ख़ास तौर से जो मज़दूर वर्ग है, जो दिहाड़ी मज़दूर है या यूँ कहें जो प्रतिदिन कमाता था और शाम को खाता था, वो सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। इस लॉकडाउन की वजह से जो रातों रात उनके अंदर परेशानियां थी, बेचैनियां थी, वो ये सबसे पहले ये थी कि वो भूख से कैसे लड़ पाएंगे। संक्रमण तो जो फैल रहा था वो तो है ही है, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि तुरंत भूख से कैसे सामना करें। और जिसको लेकर के ये सब अपने गाँव की तरफ जब बढ़ने लगे, वो परिस्थितियाँ देख करके कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने आदरणीय कांग्रेस की अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी, आदरणीय राहुल जी, प्रियंका जी ने निरंतर इन मज़दूरों की आवाज़ को अपनी आवाज़ दी और उसी आवाज़ पर कांग्रेस का कार्यकर्ता एकजुट हुआ। इसीलिए हमने प्रदेश कार्यालय से अपने साथियों से आह्वान किया, आओ मदद का हाथ बढ़ाएं। इन लोगों के लिए कांग्रेस का कार्यकर्ता आगे आया। पहले आस पड़ोस में जो मज़दूर लोग थे, परेशान लोग थे, जो जिनके पास खाने के लिए अन्न नहीं था, दाना नहीं था, तो हमने ये कि अपने पड़ोस में कम से कम 5 लोगों को वो इस तरह की सहायता मुहैया कराएं। तो हम आज सोनिया गांधी जी ने कॉन्फ्रेंस कर करके बताया कि, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से सवाल किए हैं और उसमें पूछा गया है कि क्या लॉकडाउन सही था, लॉकडाउन के जो ख़त्म होने के बाद में आपकी क्या रणनीति है। तो आप क्या दिल्ली सरकार से भी कुछ सवाल करेंगे इस तरह से? हमने तो कल पूछा ही है और बड़े विस्तार से पूछा है कि लॉकडाउन आपने एकदम से ढिलाई दे दी लॉकडाउन में, और जिसके परिणाम ये रहे कि दिल्ली की सड़कों पर जो शराब की ठेकों पर भीड़ उमड़ करके आई है। तो जो 1.5 महीने की जो लोगों की तपस्या थी, मेहनत थी, जो सपोर्ट सरकार के साथ था, जो अपने घर में बंद थे, आपने सब नियम कायदे की धज्जियाँ उड़ा दी, और जिसके मुझे लगता है परिणाम बड़े गंभीर होने वाले हैं। जिस संक्रमण की रोकथाम के लिए लोग घरों में मौजूद थे, आपने दुकानों से इनको छूट दे करके और उल्टा 70% की आपने उसमें बढ़ोतरी कर दी। तो कहीं ना कहीं ये सरकार विफल है, और सरकार के जो फैसले हैं बगैर सोच के, बगैर समझ के हैं, बगैर तैयारियों के हैं। और ये केजरीवाल जी से हम पूछना चाहते हैं कि आपने डीजल पे रेट बढ़ा दिए, पेट्रोल पे रेट बढ़ा दिए, तो क्या इसका प्रभाव गरीबों पे नहीं आएगा? क्या ये जो लॉजिस्टिक्स जो प्रोवाइड करते हैं या ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, ये क्या ये रेट नहीं बढ़ाएंगे? यदि ये रेट बढ़ाएंगे तो इसका असर गरीबों के ऊपर पड़ने वाला है। सब्जी भी महंगी होगी, दूसरी चीज़ें भी महंगी होंगी, और यदि महंगी होंगी तो इसका प्रभाव किस पे? जब रोज़गार बंद है, धंधे बंद हैं, तो कैसे गरीब आदमी जिएगा, सर्वाइव कैसे करेगा? ये बड़ा प्रश्न है। तो जो पेट्रोल की बात आपने कही यार, पेट्रोल पे इन्होंने लगभग 2 रुपये आसपास बढ़ाए हैं और डीजल पर 7 रुपये 10 पैसे बढ़ाए हैं। तो ये पेट्रोल और डीजल की महामारी को आपने क्या तैयारी करी? किस तरह से आप विरोध करेंगे? किस तरह से आप सरकार को जगाने की कोशिश करेंगे वो अपने पेट्रोल के दाम वापसी ले? हमने तो ये सरकार से ये अवगत कराया है, और इनको हमने इस बात के लिए आगाह किया है कि ये फैसले सरासर मज़दूरों के, गरीबों के अगेंस्ट है। ये इस तरह के फैसले इतनी जल्दबाजी में सरकारें कर रही हैं। और जिस तरह से केजरीवाल जी कह रहे हैं कि दिल्ली का जो इकोनॉमी है, दिल्ली का जो खजाना है, जो दिल्ली के पास पैसा वो नहीं है, तो दुर्भाग्यपूर्ण है। मुझे आज भी याद है, मैं खुद एमएलए था और शीला जी के पास जो दिल्ली का जो राजस्व था वो सरप्लस था। यानी कि दिल्ली की कांग्रेस की सरकार ने जो सरप्लस राजस्व दिया था, आज एकाएक केजरीवाल साहब ये कहते कि हमारे पास पैसा नहीं है।
तो कोई पैसा गया कहाँ? आपके अपने प्रचार पे आपने खर्च कर दिया, कई सौ करोड़ के आपने एडवर्टाइजमेंट में बांट दिया, और आज आप एक महीने में कह रहे हैं कि हमारा राजस्व खत्म हो गया, और आज राजस्व के वसूली के लिए आपने शराब के ठेके खोल दिए, लोगों को मरने के लिए कुएं में झोंक दिया। आज आपने जनता को ये कहते हुए कि संक्रमण के साथ आपको कोविड के साथ जीना सीखना होगा, तो आपका ये दोहरा चरित्र आज जनता देख रही है। कोविड पे याद होगा, इन्होंने कहा था कि प्रतिदिन 1000 मरीज भी आएंगे तो दिल्ली की अस्पताल, दिल्ली के हॉस्पिटल्स और हम यानी कि केजरीवाल जी तैयार हैं उनको इलाज देने के लिए। लेकिन एक महीने बाद यदि लॉकडाउन नहीं हुआ होता तो आप अंदाज़ा लगाइए क्या परिस्थितियां होती। आज तकरीबन 4500 से ज़्यादा मरीज हैं, 65 से ज़्यादा मौतें दिल्ली में हो चुकी हैं, और केजरीवाल जी ने एक महीने बाद ये कह दिया कि लोग अपने आप खुद स्वयं से जिए, घुटने टेक दे इस बीमारी के खिलाफ, और अपना खजाना भरने के लिए, अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए, अपने प्रचार के लिए पैसा इकट्ठा करने लगे, जिससे कि अपनी जनता के सामने फिर इमेज बनाएं, अपनी वाहवाही करें, समाचार पत्रों में बड़े बड़े ऐड दें। इसलिए इस तरह के टैक्स लगाए जा रहे हैं। तो हमने भरपूर विरोध किया, विरोध करेगी कांग्रेस। जब केजरीवाल जी राजनीति में आए थे तो पूरी जनता ने, पूरे देश ने देखा था कि उनका चेहरा और वो कितने कमज़ोर थे। आज देश कमज़ोर है, देश की जनता कमज़ोर है, और केजरीवाल सुरख हो रहे हैं, तगड़े हो रहे हैं। इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। मैंने क्या बताना है इसमें, तो वो बताएं वो क्या खा रहे हैं। लेकिन इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ, जब केजरीवाल साहब आए थे, बड़ी उनको खांसी थी, तो केजरीवाल जी ने पहले पूरी दिल्ली को खांसी दे दी। उनकी खांसी ठीक हुई, दिल्ली खांसती रही प्रदूषण से। अब इस संक्रमण से केजरीवाल साहब अपने घर में बैठे, एक दिन आकर के ज़मीन पे नहीं देखा कि गरीब को खाना कैसे मिल रहा है। सर, केजरीवाल तो मुख्यमंत्री हैं, उनके विधायक कोई रोड पर नहीं है, कहीं बिल्कुल अंडरग्राउंड हुए पड़े हैं। हम भी यहाँ पर दिल्ली में जगह जगह जा रहे हैं, हमने देखा है, जंगलों तक में हम जा रहे हैं और सब सर्च कर रहे हैं, कहीं कोई उनका विधायक, कोई कार्यकर्ता सामने नज़र नहीं आ रहा। यही तो मैं आपको बोल रहा हूँ, आप मुझे सुनेंगे। यही मैं आपसे बोल रहा हूँ कि केजरीवाल साहब घर में बैठे हैं तो भूखी प्यासी मर रही है। आज उनका जो खाना सरकार का डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, उस खाने की क्वालिटी, मैं नहीं बोल रहा हूँ, जनता बोल रही है कि बहुत बुरी परिस्थितियाँ हैं, और इस परिस्थितियों में गरीब कैसे सर्वाइव करेगा, ये बड़ा प्रश्न है मेरे भाई। और आप जैसे पत्रकार बंधु यदि आवाज़ उठा रहे हैं तो इस चीज़ के लिए मैं आपको धन्यवाद और बधाई देता हूँ। नहीं, हमने कई विधायकों से बात करने की कोशिश की है, और लेकिन उनके काफ़ी विधायक जो ना फ़ोन नहीं अटेंड कर पाते, कोई स्विच ऑफ कर लेता, कोई कहते साहब मीटिंग में बाहर है, कोई सामने आने को तैयार नहीं है। गरीब उनके क्षेत्र में हम जाते हैं, हम ओखला भी गए, हम जंगपुरा भी गए, हम काफ़ी क्षेत्रों में गए, जमुना पार में गए, तो जनता इतनी भूख के मारे तड़प रही है, परेशान है, और राशनों की दुकानों पर धक्के खा रही है। और तो और उनके वो पहचान पत्र के साथ फ़ोटो लिए जा रहे हैं, पता नहीं उनको कहाँ यूज़ किया जाएगा, और जब उसको जनता को 100 में से 10 को दिया जा रहा है। हमारे पास सारी कवरेजें हैं, सारी वीडियो हैं, और हम केजरीवाल सरकार के आपके माध्यम से ये पूछना चाहते हैं कि आखिर केजरीवाल ऐसा क्यों कर रही है। देखिए, आप स्वयं कह रहे हैं, और मुझे आज भी याद आ जाता है, केजरीवाल साहब कहते थे आम आदमी पार्टी आम लोगों की पार्टी है। लेकिन जब आप इस तरह का बयान देते हैं कि कोई एमएलए फ़ोन नहीं उठा रहा है, कोई मैदान में दिख नहीं रहा है, कोई उनका कार्यकर्ता टोपी पहन के नहीं दिख रहा है, और आज इस दुख की घड़ी में, इस परेशानी में, आम आदमी के लिए यदि आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता नहीं खड़ा है, आम आदमी पार्टी का नेता नहीं खड़ा है, तो इससे दोहरा चरित्र केजरीवाल का और क्या हो सकता है। केवल आप बातों में लोगों को संदेश देते हैं कि हम आम आदमी पार्टी आम लोगों के लिए है, लेकिन आज मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी खास लोगों की पार्टी है। शराब के ठेकों को परमिशन देना, खोलना, मुझे लगता है कहीं ना कहीं विजय माल्या जैसे लोगों की, जो बड़ी बड़ी यूबी कंपनी हैं, जो यूनाइटेड बेवरेजेस कंपनी हैं, जो शराब बनाती हैं, उन जैसे लोगों को, उद्योगपतियों को और उद्योगपति बना रहे हैं, उनको फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। और गरीब जो मजदूर है, जो माँ, जो धी, जो बेटी, जो खाने के लिए सुबह 7 बजे लाइन में लग रही हैं, जो थोड़ी बहुत जमा पूंजी है, उनके जो घर के जो लोग हैं, उनको शराब की लाइनों में लगवा दिया आपने। 40 दिन क्या बगैर शराब के लोग वो नहीं रह रहे थे? क्या दिल्ली के राजस्व को बढ़ाने के लिए आप उन लोगों को लाइन में लगा के उनके घर की जो जमा पूंजी है उनको आप निकाल रहे हैं, और फिर उसके बदले में कहते हैं हम आपको फ्री राशन दे रहे हैं? सर, एक सवाल है, केजरीवाल जी बार बार मीडिया के सामने और जनता को संबोधित कर कहते हैं कि दिल्ली पुलिस हमारे बस में नहीं है, प्रशासन हमारे बस में नहीं है। तो जब दिल्ली के अंदर दंगे हुए, जमुना पार के अंदर, मौजपुर क्षेत्र वगैरह में, तो वहाँ पर क्या नाम है, इन्होंने सबसे पहले
ये बोला कि दिल्ली पुलिस मेरे अंडर में नहीं है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। और मरकज के अंदर जरा सी कुछ कमी पाई गई और वहाँ पर लोग इकट्ठा हुए, जबकि उन्होंने शासन प्रशासन को भी रिटर्न में दे रखा था। उसके बाद में केजरीवाल जी फ़ौरन क्या नाम है लिख करके देते हैं बाकायदे, और गवर्नर जी से बात करते हैं और कहते हैं कि इन पर FIR कीजिए, और FIR हो जाती है। ये राजनीति अभी तक जनता की समझ में नहीं आ पा रही है। ये तो आप लोग दिखाइए। सर हम दिखा रहे हैं, हमने सब चीज़ दिखाई है। तो ये ऐसे क्या राजनीति है जो दिल्ली बार बार वो कहते हैं मेरे पास दिल्ली पुलिस नहीं है, फिर दिल्ली पुलिस उनका कहना मानती है। दिल्ली पुलिस उनके कहने के बावजूद क्या नाम है गलियां सील कर रही है कोरोना को लेकर के। ऐसा क्या है? मैं वही बोल रहा हूँ, ये तो आप जनता से पूछिए, क्यों नहीं समझ पा रही हैं? आप खुद बता रहे हैं, साहब से सवाल पूछ रहे हैं। तो जो आपने सवाल खड़े किए हैं, चाहे दंगे का मसला हो या FIR का मसला हो, उन्होंने सबसे पहले ट्वीट किया। तो यानी कि इनकी मिली जुली सरकार है। हम तो फर्स्ट डे से कह रहे हैं। और जिस तरह से वो आजकल मोदी जी का सरकार का गुणगान गा रहे हैं कोऑर्डिनेशन के लिए, हर चीज़ में हाँ हो रही है, लेकिन चुनाव से पहले वो लड़ते दिखाई देते। इन्होंने देश की जनता को धोखा दिया है, ख़ास तौर से मुसलमानों को धोखा दिया है। केजरीवाल साहब लगातार झूठ बोलते रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ, केजरीवाल साहब जनता को गुमराह करते रहे हैं। केजरीवाल साहब ने कहा कि 1000 लोग यदि प्रतिदिन मरीज आएंगे तो उनके लिए दिल्ली के हॉस्पिटल्स तैयार हैं। आज वही दिल्ली के हॉस्पिटल्स हैं जिनमें डॉक्टर्स भी संक्रमित हो रहे हैं। डॉक्टरों के पास PPE किट नहीं है, नर्सिस के पास PPE किट नहीं है, हॉस्पिटल्स के कर्मचारी PPE किट नहीं है, उनको संक्रमण हो रहा है, पुलिस वाले मर रहे हैं। यानी कि केजरीवाल साहब के जो दावे थे वो खोखले हैं, और बगैर तैयारी के साथ सरकार ने लॉकडाउन किया, ये सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है। यदि आपने लॉकडाउन में छूट दी है तो केजरीवाल साहब से मैं ये पूछना चाहता हूँ, आपकी तैयारी क्या है? आपके डिजास्टर मैनेजमेंट के तहत जो प्लान बनना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट प्लान क्या है, लोकल प्लान क्या है आपका, वो बताएं। आपने किसी से नहीं पूछा। आप कहते थे हम मोहल्ला सभा के माध्यम से डिसीजन लेते हैं। आज आपने निर्णय शराब खोलने का ले लिया। आज कल आपने सुबह 7 बजे उस पर 70% की बढ़ोतरी कर दी, डीजल पे वैट बढ़ा दिया, पेट्रोल पे वैट बढ़ा दिया। किससे पूछा आपने? आज जनता से राय मशवरा नहीं कर रहे हैं। आज तकनीकी के दौर में आज आप जनता से सवाल क्यों नहीं पूछते हैं? पहले तो आप बहुत सवाल करते थे। पहले तो आप ट्विटर पे हाँ ना पूछते थे, व्हाट्सएप पे पूछते थे, आपके वर्कर फॉर्म भरवाते थे। तो आज क्यों नहीं कर रहे हैं? यानी कि जो बात कांग्रेस पार्टी पहले दिन से कह रही थी, आज उस बात को मैं पुनः दोहरा रहा हूँ। केजरीवाल साहब का जो चरित्र है, जो दोहरा चरित्र है, वो कहते कुछ है करते कुछ है। और इस बात को ये सिद्ध हो जाता है इस कोविड के अंदर। उनकी जो जिस तरह से उनकी जो बातें थी पूरी तरह से झूठी निकली। फरवरी में उन्होंने एक बयान दिया कि दिल्ली के अंदर इतना राजस्व है कि हम जनता को कई साल तक हम फ्री में जो राशन और सुविधाएं मुहैया करा सकते हैं। और आज ऐसा क्या हो गया कि वो बोल रहे कि हमारे पास पैसा नहीं है, इसलिए हमें शराब की दुकानें खोलनी पड़ी। और ये आपको मालूम होगा कि सिगरेट यानी कि तंबाकू, गुटखा और शराब WHO की गाइडलाइंस के अनुसार इस कोविड के अंदर सबसे ज़्यादा खतरनाक और घातक चीज़ें हैं। नंबर 2, दिल्ली रेड जोन में है। रेड जोन का मतलब है कि ये दिल्ली हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा संक्रमित है जी। और रेड जोन एरिया में इस तरह की छूट नहीं देनी चाहिए, ये भारत सरकार ने भी कहा है। लेकिन इसके बावजूद केजरीवाल साहब ने दुकानें खोल दी। तो हम तो बोल रहे हैं कि आप गरीबों की बात करते हो लेकिन उनके लिए काम नहीं कर रहे हो। आप उनको मोहल्ला क्लिनिक के नाम पे सपने दिखाते रहे। मोहल्ला क्लिनिक में एक भी क्लिनिक में आज यहाँ पर जांच नहीं हो रही कोविड की, सारे मोहल्ला क्लिनिक बंद हैं। और बिजली की जो कंपनियां हैं वो दिन पे दिन और डबल बिल बना करके भेज रही हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जनता का आरोप है। मेरे भी खुद ऑफिस का 3200 रुपये का बिल आया जो बंद पड़ा हुआ है। तो इसमें आप क्या है? आपने अपना दर्द के साथ साथ दिल्ली का भी दर्द बताया। हमने फर्स्ट डे ही केजरीवाल साहब से कहा है, लिखित में भी कहा है, बीच बीच में प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आप जैसे लोगों के माध्यम से भी कहा है कि प्लीज़ दिल्ली की जनता के बिलों को माफ़ करें। कोविड, कम से कम कोविड के दौरान जो लॉकडाउन है, जो लोग अपने घरों में बंद हैं, जो गरीब लोग हैं, जिसमें हमने खास तौर से उनको सजेस्ट किया था, अनऑथराइज कॉलोनियाँ हैं, दलित बस्तियाँ हैं, स्लम एरिया हैं, रीसेटलमेंट कॉलोनीज़ हैं, ये ऐसे एरिया या BPL कार्ड होल्डर है, उन लोगों के बिलों को आप मत भरवाइए। आप NDPL BSS से बात करिए, उसमें भी दिल्ली सरकार की हिस्सेदारी, अपने हिस्सेदारी के तहत उन लोगों को सरकारों से मदद मांगिए। नहीं मिलती है तो वो जो देनदारी सरकार वहन करे। इसलिए हमने कहा कि जो कमर्शियल यूनिट्स हैं, जो कमर्शियल मीटर हैं, चाहे वो छोटा उद्योग है, चाहे कोई दुकान है या कोई फैक्ट्री है, ये उन मीटर्स पे जो फिक्स चार्ज लगने वाला है, क्योंकि दुकानें बंद हैं, यूनिट तो चल नहीं रही है, लेकिन फिक्स चार्ज के नाम पे जो कि किलोवाट के हिसाब से कैलकुलेट करके जो लिया जाता है, कैलकुलेट करके
उनको आप छोड़िए, लेकिन केजरीवाल साहब उनसे ही पैसे वसूल रहे हैं। और जैसे आपने कहा आपका ऑफिस बंद है, आप अपने घर से कैमरे से आप अपना काम कर रहे हैं पत्रकारिता का, लेकिन आपको फिर भी 1200 रुपये पे करना है। 32 रुपये सर। अब सर हम जैसे काफ़ी लोग हैं, पूरे लोग परेशान हैं इस तरह से। तो ये हम मांग कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी। फिर सवाल खड़ा होता है केजरीवाल साहब आम आदमी की बात कर कहाँ रहे हैं, उनके दर्द को बांट कहाँ रहे हैं? आप तो उद्योगपतियों की लड़ाई लड़ रहे हैं। केजरीवाल साहब जैसे मोदी जी ने बड़े बड़े उद्योगपतियों के ऋण रातों रात माफ़ कर दिए, वैसे उन उद्योगपतियों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए आप उनके बिल वसूलने का काम करवा रहे हैं। क्या सर आपको लगता है कि कांग्रेस सरकार वापसी? देखिए, मेरा काम है कांग्रेस का अध्यक्ष होने के तौर पर मैं दिल्ली की जनता की आवाज़ बनूं, उनकी मजदूरों की आवाज़ को मैं उठाऊं। सरकार तक इस आवाज़ को उठाने का काम कांग्रेस का कार्यकर्ता कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2, आज इस विषम परिस्थितियों में जहां कोविड में जनता संघर्ष कर रही है, लोग मजदूर परेशान है, प्रवासी मजदूर परेशान है, छोटे छोटे उद्योगपति या दुकानदार परेशान है, उसकी आवाज़ कांग्रेस का कार्यकर्ता बन रहा है। जो भूखा है उसको कांग्रेस की रसोई के तहत खाना हम दे रहे हैं, जो परेशान है उसको मदद का हाथ हम अपना दे रहे हैं, और ये मेरा कर्तव्य बनता है। और कांग्रेस में हम लोग यही सीखते हैं, सत्ता में आना ना आना ये अलग बात है, लेकिन इस दुख की घड़ी में इस देश में और दिल्ली के अंदर कांग्रेस अपना काम कर रही है। और सोनिया जी के नेतृत्व में, राहुल जी के और आदरणीय प्रियंका जी के समय समय पर इस सरकार को आगाह करने के लिए जो हमें निर्देश मिलते हैं, उस पर निरंतर कांग्रेसी कार्यकर्ता काम कर रहे हैं। धन्यवाद। दिल्ली सरकार व वहाँ के लोगों पर काफ़ी तरीके से प्रहार भी किया है और उनको समझाने की भी कोशिश की है, और ये भी कहा है कि आप गरीबों का खून मत चूसिए, आप गरीबों को ज़्यादा परेशान मत कीजिए और गरीबों की मांगों को पूरा कीजिए। जो आपने इलेक्शन से पहले वायदे किए थे वो न कीजिए, बिजली के बिल माफ़ कीजिए। और मैं भी केजरीवाल से मन न्यूज़ के माध्यम से कहता हूँ कि जब पूरा लॉकडाउन है, लोग घरों पर हैं, तो बिजली का बिल कहाँ से देंगे? आपको चिंता है सबसे ज़्यादा तो गरीबों के पेट भरिए। आपको चिंता है, आप वहाँ जा कर के देखिए जहाँ पर झुग्गियों में लोग भूखे रह रहे हैं। हमने खुद जाके सर्वे किया है, आपके विधायक फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, आपके कार्यकर्ता रोड पर नहीं है। जब आप क्या नाम है टोपी लगा करके रोडों पर आते थे, आप बताते थे आम आदमी पार्टी जनता के साथ है। आज कहाँ है आम आदमी पार्टी, कहाँ है भाजपा सरकार, कहाँ है ये लोग? आप आइए, आपको क्या नाम है, ये जो इस देश के अंदर आपदा हुई है, इस देश के अंदर आपदा गरीबों की मदद कीजिए। और हम अमन न्यूज़ के माध्यम से यही आपसे गुजारिश करते हैं कि आप जनता की मदद कीजिए, भूखों को खाना पहुँचाइए। मैं M.A. बर्नी, दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी ऑफिस से।